मैं कोलंबस ज़ू पहुंच गया हूं और सुबह के 9:30 बज रहे हैं। और एज़ कम्पेयर टू यस्टरडे यहाँ अभी बहुत रश है। लेट्स आपको मैं दिखाता हूँ। और इसकी ख़ास बात यह है कि इसमें ज़ू भी है, इसमें एक्वेरियम भी है और इसमें वाटर पार्क भी है। सो एक टिकट में सारे मज़े। हेलो, गुड मॉर्निंग। फॉर टू, हाउ मच इज़ फॉर इंडिविजुअल? सॉरी, नो, वी डोंट इवन लिव इन ओहियो। What's included? Like everything is included? The zoo and the aquarium is included. Okay. Hey, good morning. What's you? I've got my house. I got this one. Thank you. So first section here. North America, heart of Africa and polar bear. इन्होंने यहाँ पर सेक्शन बनाए हुए, अफ्रीकन सेक्शन है, एशियन सेक्शन है और डिफरेंट काइंड ऑफ सेक्शन है। अब यहाँ पर एक ट्रेन ट्रिप है, 5 मिनट का है। मैंने सोचा कि लिया जाए, एक एक्सपीरियंस है। तो अभी इसमें जा रहे हैं। So let's see. ये जो रेड फॉक्स हैं, इनकी ख़ासियत ये है कि विंटर के स्टार्ट में ये अपने कलर वाइट कर लेते हैं और विंटर के अख्ताम में, समर से पहले, ये अपना कलर ग्रेश चेंज करना शुरू कर देते हैं, विच इज़ वेरी अमेजिंग। We have 14 here at the Columbus Zoo. Mm-hmm. Right now in the yard we have Debbie, Bob, and Francis. Okay. They're 3 years old. They were born in Texas. The cheetahs are endangered in the wild. There are
7 to 10,000 cheetahs, and they're located. There's a small group in Iran, and then 26 countries in Africa, southern and eastern Africa. And you said there are only like 7,000 left? 7 to 10,000 left in the wild. The cheetahs are the fastest land animal. They can run 70 miles an hour, and they can go from 0 to 70 in 4 seconds. Wow. But they can only do that for about a minute. And so when exhausted. They take down their prey, they will bite their neck to suffocate them, and then it takes them 20 minutes to recover from the chase to be able to eat their prey. Wow. Thank you so much. You're welcome. Enjoy your day at the zoo. You too, ma'am. Thank you. One very interesting fact about Ohio Zoo, यहाँ इन्होंने चीतों पे IVF का जो प्रोसेस है उसको इम्प्लीमेंट किया था, एक्सपेरिमेंट किया था, और February 19, 2020 को यहाँ पे दो चीतों के बच्चे पैदा हुए थ्रू IVF प्रोसेस. सो दिस इज़ समथिंग न्यू फॉर मी, बिकॉज मुझे लगता था कि IVF it's only for humans, but this is for the first time in any part of the world ki inhone IVF ka process kisi janwar pe implement kiya. Yes, we are. Okay, I'm just hanging on to folks so we don't overwhelm them at the top of the ramp. No worries. Do we have to buy a feed from there? Yes, they'll give you, you'll pay at the top of the ramp and they'll give you lettuce up there. Thank you. Yep. $6. There you go, ma'am. So, yahan giraffe ko feed karane ke liye $3 per serving hai. They feed them lettuce. Hi, two servings. Two servings? Perfect. Alright, there's three pieces of lettuce and there's three pieces of lettuce. When you make it up to your giraffe, please make sure you stand right in front of their noses. Give them one piece of lettuce at a time. Don't rip or tear that piece of lettuce up, and please make sure you don't cut or touch the giraffe. Sure. Just because they get spooked and they'll run away if you try. You can go right here to Sydney and still turn John. You guys are heading right over here onto the shorter giraffe. His name is Logan. Sure. सो अभी ये एक बहुत बड़ा बर्ड केज है जिसके अंदर मैं दाखिल हुआ हूँ. यहाँ इन्होंने डिफरेंट इकसाम की बर्ड्स रखी हुई हैं जो फ्रीली एक जगह से दूसरी जगह उड़ रही हैं, और आप मेरे बैकग्राउंड में सुन सकते हैं इनकी चहचहाट, विच इज़ रियली नाइस एंड पीसफुल. और यहाँ पर ये जो परिंदे हैं इनको आप देख सकते हैं, पर इनको हाथ लगाना या इनको पकड़ने की कोशिश करना बहुत ही सख्त सख्ती से मना है. कोलंबस ज़ू में इनके बहुत सारे सेक्शन हैं. ज़ू तो है ही बहुत बड़ा, और मुझे नहीं लगता कि मैंने पूरे सेक्शन देखे हैं, मैंने सारे जो जानवर हैं वो देखे हैं, बिकॉज़ सुबह
9:30 से आया था और इस वक्त वही 3:30 बज रहे हैं, तो इतनी देर में भी मैं पूरा ज़ू नहीं देख सका। इसके अलावा इनके पास वाटर राइड्स भी हैं, उस साइड पे मैं किया ही नहीं, और इसके अलावा इनके पास रेगुलर राइड्स भी हैं, सो एडवेंचर राइड्स जो हैं, सो मे बी नेक्स्ट टाइम वाटर राइड्स और एडवेंचर राइड्स के लिए आऊँगा। बट वाटर राइड्स और एडवेंचर राइड्स की जो होल डे फुल डे टिकट्स है वो इट्स जस्ट $15, विच इज़ नॉट वेरी एक्सपेंसिव एज़ कम्पेयर टू मिशिगन एडवेंचर और दूसरे जो अम्यूजमेंट पार्क हैं। सो ये है पोलर बियर, जो कि जानवरों में सबसे सुस्त रफ्तार जानवर तसव्वुर किया जाता है। इट्स रियली नाइस, इसमें इन्होंने सी सील्स रखी हुई हैं और स्टिंगर फिशेस जैसे आप देख सकते हैं बहुत सारी दूसरी अकसाम की मछलियों के साथ रखा हुआ है, विच इज़ रियली नाइस टू सी। डायनासोर आइलैंड, यहाँ पर एक बोट राइड होती है जो कि आइलैंड के बीच से होते हुए जाती है, जिसके दोनों तरफ डायनासोर्स नज़र आते हैं। सो वो आज नहीं ले सकता क्योंकि वो मेंटेनेंस की वजह से बंद है, और ये वो सेक्शन है जहाँ मुझे बच्चे बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड नज़र आए डायनासोर्स को देखते हुए। तो अब वापसी का सफ़र शुरू हो चुका है। सो 3.5 घंटे दिखा रहा है मेरा GPS घर की तरफ के लिए, मिशिगन जाने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आई नो मैंने पूरा कोलंबस ज़ू नहीं दिखाया, सिर्फ ज़ू का सेक्शन दिखाया है, पर कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट टाइम जो वाटर स्लाइड्स हैं और वाटर स्लाइड्स हैं, वाटर सेक्शन हैं और जो एडवेंचर राइड्स हैं उसको भी कवर करूं। सो अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगें तो प्लीज़ उसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।